गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज आपके साथ में अपने वेट लॉस के लिए जो मैं डिटॉक्स ड्रिंक लेती हूँ उसका रेसिपी शेयर करने वाली, सो स्टे ट्यून। ये तुलसी, अदरक 1 इंच, थोड़ी सी जीरा, थोड़ी सी जवाइन, ब्लैक पेपर, हल्दी, ये सारी चीज़ें मैं अपने डिटॉक्स ड्रिंक में ऐड करती हूँ। ये मैंने पानी लिया है जिसको मैंने बॉईल में चढ़ा दिया है और मैंने जो ये मसाले हैं इनको कूट के बॉईल में डाल दिए हैं। उसके बाद जब थोड़ा सा बॉईल होने लगे तो उसमें काली मिर्च और हल्दी स्प्रिंकल करें चुटकी भर और फिर उसको बॉईल होने दें 5 से 7 मिनट। जब वो बॉईल हो जाए तब तक आप एक नींबू काट लें, उसको आधा आधा, और एक नींबू को आधे नींबू को निचोड़ लें ग्लास में। फिर उसके बाद आप स्टेन कर लें स्टेनर से इस डिटॉक्स ड्रिंक को। और ये डिटॉक्स ड्रिंक काफ़ बॉडी नेचर के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, जो वाटर रिटेंशन को नहीं होने देती। For watching, have a great day ahead and do share and subscribe to my channel if you like the video.